मुंबई हैंगिंग गार्डन। बहुत ही सुंदर। जगह जगह नियम लिखे हुए, पार्क में घूमने के, फूल पेड़ों को नुकसान न पहुंचाने के लिए नोटिस बोर्ड और इंस्ट्रक्शन। बहुत ही पुराना पेड़ जो कि वर्षों से यहाँ पर खड़े होने की अपनी गाथा को बयां करते हुए इन पेड़ों की जो कहानियाँ हैं वो बताती हैं कि इनकी आयु क्या है, पेड़ों की गोलाई से और ऊंचाई से उनकी आयु का पता लग रहा है। बहुत ही सुंदर डिजाइन बोट का, जिसमें बच्चों के मनोरंजन के लिए और ठीक सामने समुद्र का फैलाव, समुद्र के चारों तरफ गगनचुंबी इमारतें समुद्र के साथ अपनी खूबसूरती को बयां करते हुए मॉर्निंग वॉक के लिए बहुत ही मनोरम दृश्य।
यह निपेंसी रोड, मुंबई के ठीक टॉप में। मॉर्निंग वॉक और बच्चों बुजुर्गों के लिए स्वच्छ साफ हवा में सांस लेने के लिए बहुत ही सुंदर स्थान। वॉक करते हुए अगर कोई भी थक जाए तो नगर पालिका की ने बैठने की बेंचों की यहाँ व्यवस्था की हुई है। सामने का दृश्य अशोक का स्तंभ, इंस्ट्रक्शंस जगह जगह। ये खजूर का पेड़ है बट इसका तना रेड कलर का है। ये फर्स्ट टाइम पे मैंने भी देखा। हाफ ग्रीन है और ऊपर आधा लाल है। मॉर्निंग में हरियाली वगैरह के लिए फव्वारे से पानी। अपराजिता देव पानी आगे देखो। ये इको पॉइंट, ये भी बैठने के लिए बहुत सुंदर दृश्य।
पार के दूसरे छोर पर समुद्र का नज़ारा। ये थोड़ा धुंध होने के